सुंदर बन कुसुमित अति शोभा, गुंजत मधुप निकर मधुलोभा, कंद मूल फल पत्र सुहाय, भये बहुत जब ते प्रभु आए, देखी मनोहर शैल अनूपा, रहते हैं अनुज सहित सुर भूपा, मधुकर खग मृग तृण धन तनु धरि देवा, करहि सिद्ध मुनि प्रभु के सेवा, मंगल रूप भयउ बन तब ते, कीन निवास रमापति जब ते, फटिक शिला अति शुभ्र सुहाई, सुख आसीन तहाँ दो भाई, कहते अनुज सन कथा अनेका, भक्ति बिरत नृप नीति विवेका, बरसा काल मेघ नभ छाए, कर जत लागत परम सुहाय, लक्ष्मण देख मोर गन नाचत बारिद पेखी, रही बिरति रत हरस जस, विष्णु भगत कहूँ देखी। सुंदर वन फूला हुआ अत्यंत सुशोभित है, मधु के लोभ से भौरों के समूह गुंजार कर रहे हैं। जब से प्रभु आए तब से वन में सुंदर कंद मूल फल और पत्तों की बहुतायत हो गई है। मनोहर और अनुपम पर्वत को देखकर देवताओं के सम्राट श्री राम जी छोटे भाई सहित वहां रह गए। देवता सिद्ध और मुनि भौरों पक्षियों और पशुओं के शरीर धारण करके प्रभु की सेवा करने लगे। जब से रमापति श्री राम जी ने वहां निवास किया तब से वन मंगल स्वरूप हो गया। सुंदर स्फटिक मणि की एक अत्यंत उज्जवल शिला है, उस पर दोनों भाई सुख पूर्वक विराजमान है। श्री राम जी छोटे भाई लक्ष्मण जी भक्ति वैराग्य राजनीति और ज्ञान की अनेकों कथाएं कहते हैं। वर्षा काल में आकाश में छाए हुए बादल गरजते हुए बहुत ही सुहावने लगते हैं। श्री राम जी कहने लगे, हे लक्ष्मण देखो, मोरों के झुंड बादलों को देखकर नाच रहे हैं, जैसे वैराग्य में अनुरक्त गृहस्थ किसी विष्णु भक्त को देखकर हर्षित होते हैं। घन घमंड नभ गरजत घोरा, प्रियाहीन डरपत मन मोरा, दामिनी दमक रहन घन माही, खल के प्रीत जथा थिर नाही, पर सही जलद भूमि निहराय, जथा नवई बुध विद्या पाए, बूंद अगात सह गिर कैसे, खल के बचन सहंत सह जैसे, क्षुद्र नदी भरी चली तोराई, जस थोरऊ धन खल इतराई, भूमि परत ढाबर पानी, जनु जीवई माया लपटानी, समिट समिट जल भरहि तलावा, चिमि सदगुण सज्जन महि पावा, सरिता जल जल निधि महु जाई, होई अचल जिमि जीव हरि पाई, हरित भूमि तृण संकुल, समझि परई नहीं पंथ, जिमि पाखंड बाधते, गुप्त होई सदग्रंथ। आकाश में बादल उमड़ उमड़ कर घोर गर्जना कर रहे हैं। प्रिया सीता जी के बिना मेरा मन डर रहा है, बिजली की चमक बादलों में ठहरती नहीं, जैसे दुष्ट की प्रीति स्थिर नहीं रहती। बादल पृथ्वी के समीप आकर नीचे उतरकर बरस रहे हैं, जैसे विद्या पाकर विद्वान नम्र हो जाते हैं। बूंदों की चोट पर्वत कैसे सहते हैं, जैसे दुष्टों के वचन संत सहते हैं। छोटी नदियां भरकर किनारों को तोड़ती हुई चली, जैसे थोड़े धन से भी दुष्ट इतरा जाते हैं, मर्यादा का त्याग कर देते हैं। पृथ्वी पर पड़ते ही पानी गंदला हो गया है, जैसे शुद्ध जीव के माया लिपट गई हो। एक जल एकत्र होकर तालाबों में भर रहा है, जैसे सद्गुण एक एक कर सज्जन के पास चले जाते हैं। नदी का जल समुद्र में जाकर वैसे ही स्थिर हो जाता है, जैसे जीव श्री हरि को पाकर अचल आवागमन से मुक्त हो जाता है। पृथ्वी घास से परिपूर्ण होकर हरी हो गई है, जिससे रास्ते समझ नहीं पड़ते, जैसे पाखंड मध्य के प्रचार से सदग्रंथ गुप्त लुप्त हो जाते हैं। प्रेम से बोलो जय श्री राम।